नमस्कार दोस्तों। तो आज हम सैमसंग के 19R20 का अनबॉक्सिंग करेंगे। इलेक्ट्रिक सिल्वर कलर है इसका और MRP इसकी 13,990 रुपये है और मार्केट में आपको 10,000 के लगभग मिल जाएगा। और जो भी है इसको ओपन करने के बाद पता चलेगा कि अंदर से कैसा है। तो चलिए ओपन कर लेते हैं। हम इसे ओपन करने के लिए जो इसका वो बॉक्स है उसे ऊपर उठाएंगे। ऊपर उठाने के लिए थोड़ी सी मशक्क़त करनी पड़ेगी हमें। तो देखिए ये थर्माकोल पैकिंग में पूरी सेफ्टी के साथ आता है। ये हमारा सैमसंग का फ्रिज है और बहुत ही बढ़िया लुक है इसका। और इलेक्ट्रिक सिल्वर कलर बोलते हैं इसको सैमसंग वाले, और 1 स्टार रेटिंग है। और खैर 1 स्टार रेटिंग है इसका मतलब ये नहीं कि ये पावर ज़्यादा खाएगा। ये स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन है, मतलब स्टेबलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे पता चलता है कि ये पावर कितना यूज़ करेगा। 254 यूनिट 1 साल में ये लेगा, ठीक है। तो ये पावर बहुत कम खाएगा, मतलब पर डे 1 यूनिट भी नहीं लेगा ये। तो यहाँ पर अपन डोर ओपन करते हुए इसमें आइस ट्रे रखी हुई है, एक ट्रे दे रखी है और बोतलों के लिए सेल्फ दे रखे हैं। यहाँ पर 2 सेल्फ मिल जाएंगे, एक ट्रे मिल जाएगी और ऊपर आइस बॉक्स है, नीचे वेजिटेबल बॉक्स भी काफ़ी फ्लेक्सिबल है। और आइस बॉक्स का जो ऊपर फ्रीजर का जो ढक्कन है वो भी काफ़ी फ्लेक्सिबल है। अंदर से भी काफ़ी कंफर्टेबल है फ्रिज। लुक बहुत शानदार है फ्रिज का। यहाँ से हम टेम्परेचर कंट्रोल करेंगे फ्रीजर का। लेकिन हाँ, इन फ्रिजों में आइसक्रीम जमाने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आइसक्रीम को इसमें जो बर्फ़ है वो पक्का बर्फ़ नहीं जमता है, डबल डोर में पक्का बर्फ़ जमता है। तो थैंक यू।